अनाया, चलो जंगल के अंदर देखते क्या है। हाँ, शायद हमें कोई खजाना मिल जाए। ये कैसी आवाज थी? अरे, ये तो छोटा ड्रैगन है। हाँ, कितना प्यारा है। देखो, इसे हाथ लगाऊं। देखो, ये तो धुआं छोड़ रहा है। शायद इसे ठंड लग गई है। चलो इसे गरम सूप देते हैं। थैंक यू दोस्तों। अब तुम ठीक हो। फिर मिलना ड्रैगन। जरूर। बाय बाय ड्रैगन।